कपड़ा धोने के टाइम पे इसमें नॉइस का प्रॉब्लम आता है। ये TCL का फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। इसमें कपड़ा धोने के टाइम इसका मोटर बहुत आवाज करता है। और दूसरा इसके अंदर प्रॉब्लम है, इसके ड्रेन पाइप से वाटर लीकेज हो रहा है। इसका पल्सरेटर बाहर निकाल कर चेक किया तो इसमें 10 का कॉइन मिला है, जिसकी वजह से आवाज का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, उसे निकाल के रख दिया। दूसरा प्रॉब्लम था इसके ड्रेन का। इसका ड्रेन पाइप जो थोड़ा ढीला हो गया था, इसको अच्छे तरीके से टाइट करके फिटिंग कर दिया और इसके बैक साइड का पैनल खोलकर एक बार स्पिन में डाल के इसका वाटर लीकेज भी टेस्टिंग कर लिया। अभी कहीं से भी वाटर लीकेज नहीं हो रहा है, इसको चेक कर लिया।